अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको ऐसा कहवा बनाना सिखाएंगे जिससे आप खुश्क और बलगमी दोनों तरह की खांसी से निजात पा सकेंगे। सबसे पहले हमें चाहिए स्वीट फ्लैग, जिसे हम लट्ठी कहते हैं, और ये पंसार स्टोर से आराम से अवेलेबल हो जाएगी। 2 ग्राम लट्ठी चाहिए हमें। इसके अलावा हमें चाहिए ड्राई मलबरी, जो खुश्क शहतूत कहलाते हैं, ये भी आपको पंसार स्टोर से अवेलेबल हो जाएंगे। 1 चम्मच खुश्क शहतूत ले लें। अब 1 कप पानी लें, उसमें दोनों चीज़ें डालें और उबालने के लिए रख दें। जब आधा कप रह जाए तो आपका कहवा तैयार है। इसे सुबह और शाम पिएं और अपनी हर तरह की खांसी से निजात पाएं। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।